राम राम भाई, सारे भैया ने तो सभी का स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। तो लाडले भाइयों, आज आप बात करेंगे हमारे कंप्यूटर या हमारे लैपटॉप में साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है, हमारे साउंड नहीं आती, हमारे स्पीकर नहीं चलते, या साउंड से रिलेटेड अन्य और भी कोई प्रॉब्लम होती है, तो उसको हम कैसे दूर करेंगे। टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। तो वीडियो में बने रहना, वीडियो को स्किप मत कीजिए। और दूसरी बात बता दूं भाई, अगर वीडियो अच्छी लगे और इस वीडियो से आपकी समस्या का सॉल्यूशन हो तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाना। और जो भी बच्चा हमारे चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का धमाके लाइक और शेयर ठोक दीजिए। 5,000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4,000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, क्योंकि हमारे चैनल पर आप सभी की समस्याओं से रिलेटेड वीडियो मैं लाता रहता हूँ और बनाता रहता हूँ। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाए आपका साउंड से रिलेटेड तो आप कमेंट करके बता देना, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा और उसके लिए एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा साउंड के लिए। मैं नहीं चाहता कि भाई आप किसी समस्या में, मेरे चैनल पर जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं, मैं नहीं चाहता कि उन्हें किसी समस्या का सामना करना पड़े। तो क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं ये मेरा कंप्यूटर है। सबसे पहले यहाँ पे नीचे दिया गया साउंड वाला ऑप्शन। तो यहाँ पे हमारी साउंड नहीं, हमारे ऑडियो नहीं चल रही या साउंड नहीं आ रही, सबसे पहले हम यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे नीचे। तो प्लेइंग ऑडियो के लिए हमारे यहाँ पे डिटेक्टिंग प्रॉब्लम्स है, उनको सोल्व करेंगे सबसे पहले। मुझे अपने घर जाना है। मुझे घर जाना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे नीचे एक ये दिया गया नो ऑडियो आउटपुट डिवाइस इज इंस्टॉल। मैंने अपने स्पीकर है वो इससे कनेक्ट नहीं किए हैं। इसके बाद आपको यहाँ सबसे पहले आपको यहाँ पे देखना आपकी जो ऑडियो है वो ठीक तरह से काम कर रही या नहीं कर रही। तो आप देख चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। सकते हो मेरे ऑडियो पे कट आया हुआ है, तो नहीं कर रही मेरी ऑडियो काम। इसके बाद सबसे पहले आपको कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। जैसे ही आप कंट्रोल पैनल ओपन करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है साउंड वाला। मैं आपको थोड़ा और जूम करके दिखा दूं। एक साउंड वाला ऑप्शन दिया गया, उस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे रिकॉर्डिंग, साउंड्स, कम्युनिकेशन, इस तरह से कुछ प्रॉपर्टीज बताई गई। यहाँ पे साउंड्स वाली प्रॉपर्टीज पे जाना हमें और यहाँ पे हमें विंडोज डिफॉल्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो ना। विंडोज डिफॉल्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे प्रोग्राम इवेंट्स दिए गए हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ से भी आपकी कोई समस्या सोल्व हो, यहाँ से भी। तो यहाँ से आपकी जो साउंड है वो ऑफ तो नहीं है, तो आप देख सकते हो हमारे ये ऑन है, तो एक ये ऑफ है। तो इसको सबसे पहले हमें यहाँ से ऑन कर देना है। जैसे हम ऑन करेंगे तो यहाँ से हमें ओके कर देना है। इसके बाद हम कम्युनिकेशंस पे जाएंगे तो यहाँ पे हमें देखना है कि म्यूट ऑल अदर साउंड्स, हमारी जितनी भी साउंड है वो म्यूट तो नहीं है। अरे बाबा! इसके बाद एक ऑप्शन दिया गया रिड्यूस द वॉल्यूम ऑफ अदर साउंड 80%। तो सबसे पहले आपको 80% पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके करोगे आपके स्पीकर्स वगैरह में जो भी साउंड प्रॉब्लम आ रही है वो आपकी ठीक हो जाएगी। जैसे ही आपको वहां से ऑप्शन दिखाई दोगे तो ये यहाँ पे सबसे पहले कट आया हुआ था, मैंने आपको दिखाया था, तो यहाँ पे आपका कट हट जाएगा। अगर फिर भी आपकी साउंड प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती कंप्यूटर की, तो दूसरी प्रॉब्लम हो सकती है आपके साउंड ड्राइवर है वो अनइंस्टॉल हो चुके हैं। उन साउंड ड्राइवर को इंस्टॉल कैसे करना है तो मेरे चैनल पर आई रियल टेक साउंड ड्राइवर इंस्टॉल एक नाम से एक वीडियो बनाई गई है मैंने, उसमें आप देख सकते हैं मैंने उसमें साउंड से रिलेटेड ड्राइवर्स को इंस्टॉल भी किया और डाउनलोड भी किया है। तो तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। उसको आप जाके देख सकते हो। इस तरह से आपकी जो कंप्यूटर में साउंड प्रॉब्लम है, लैपटॉप में साउंड प्रॉब्लम है, वो आराम से ठीक हो जाएगी। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, दूसरी वीडियो जो मैंने बनाई हुई है। और आपको रियल टेक साउंड ड्राइवर से इंस्टॉल करने अपने कंप्यूटर के लिए, क्योंकि सबसे बेस्ट साउंड ड्राइवर वो रियल टेक के ही हैं।
मैं अबे भाई तेरी दिक्कत क्या है? तू किसी से सीधे मुंह बात क्यों नहीं होता? किस बात कर रहा हूँ मैं तेरे से? फिर बता दे रहा हूँ आपको, गूगल पे जाना और सर्च करना रियल टेक्स साउंड ड्राइवर ऑडियो, और वहां से आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद आपकी साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगी और आपके स्पीकर्स में फिर से आवाज आने लगेगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना।